हेलो एंड वेलकम गाइस। तो यार छोटे से ब्लॉग के साथ में देख सकते हो ये सब बड़े बड़े हो गए, अभी घर से भाग के घूम रहे हैं बाहर। को मम्मी के खाने पे कहाँ बैठा है, इधर इधर। और ये देखो, इसको डर लग रहा है कि इनको मैं लेके ना जाऊं बोल के मेरा हाथ चाट रही है। और मेरा तो सबसे प्यारा वाला ये है। आजा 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 आजा। सब डरते हैं सब। इसको देखो, ये इसको भी डर लगता है मेरे से, इसको भी। मैं देखो दोनों को कैसे खेल रहे। आजा आजा इधर आजा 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 आजा। इसको देखो, फंस गया है वो, उसको काट रहा है। देखो आ गया मेरे पास, आ गया मेरे पास मेरा छुटकू राजा। मेरा छुटकू राजा आ गया मेरे पास, आ गया। वो अपनी माँ के पास आके छुप रहा है। इन दोनों को देखो, इधर चोरों को, मम्मी का खाना चुरा रहे हैं। देखो देखो इसको देखो, मम्मी का खाना चोरी करके खा रहा है। तेरे चोर, तेरे को चोर। देखो मारे, डिशू मारेगा तेरे को। ले ले ले, हाथ खाएगा। ले ले। देखो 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 कैसे चुराने आ गए दोनों। पीछे से छुप के जाने की कोशिश कर रहे हैं। इधर कहाँ भाग रहा है, कहाँ भाग रहा है। ले खाएगा, ले। कहाँ भाग रहा है। देखो देखो कितना प्यारा है, क्यूट सा। सबसे क्यूट तो ये लग रहा है, पर डरता है, छोटा है सबसे छोटा, डरता कहीं को है। देखो देखो कैसे डर के छुप रहे हैं। ये मेरे नीचे आके बैठ गया। तो सोचा आज का ब्लॉग इन लोगों के साथ में स्टार्ट किया जाए, क्योंकि बहुत दिनों से मैंने ब्लॉग नहीं डाला है, क्योंकि थोड़ा बिजी था मैं। तो आज छुट्टी थी मेरी, तो कहीं घूमने नहीं गया। तो इन लोगों के लिए खाना बना के खाना खिलाया। एंड ये सब लोग अभी बाहर आए थे, तो सोचा मिल लेते थोड़ा सबसे। देखो कितना प्यारा है, कितना अच्छा लग रहा है। इधर देख, इधर देख, कहते हेलो हेलो। इसको देखो, इधर इसको हेलो। हेलो बोल रहा है, देखो आप लोगों को। चलो गाइस, बने रहना वीडियो के साथ में। छोटे छोटे ब्लॉग को आते रहेंगे मेरे ये ब्लॉग। यहीं तक मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। देखो देखो इसको देखो कैसे हाथ खा रहा है। देखो देखो, इसको भूख लग रही है, मैं उंगली खा रहा है। देखो इसको देखो, इसको चोर को देखो, डरपोक। देखो अभी सब आगे मेरी उंगली खाने लग गए। देखो ए दुखेगा ए। ये मेरा सबसे प्यारा है ये। चलो गाइस, इन लोगों को जाने देते घर पे। ये इधर रहते हैं, इधर इसका घर इधर है तीनों का। फिर हो जाएगा, सो जाएगा, हमें भी जाएगा, अब सो जाएगा। इसको मेरे से बहुत लगाव है। तो ये उंगली कैसे खाता है देखना, है ना। ये देखो, ऐसा लग रहा है जैसे ब्लैक पैंथर उंगली चबा रहा है। तो इसको कैसे खींच रहा है उंगली लेके मेरा। ओए छोड़ दे, छोड़ दे। आई आई आई, तोड़ेगा, हाँ तोड़ेगा उंगली को। आज का ब्लॉग मैं ज़्यादा नहीं बना रहा हूँ आजकल, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं मिल रहा है उतना। फिर भी मैं बना रहा हूँ, थोड़ी बहुत कंटेंट में शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ में। एंड आज का ब्लॉग इतना ही। तो जितना हो सके आप लोग शेयर करो, सपोर्ट करो। आपका सपोर्ट के बदौलत ही मैं ब्लॉग डाल पाऊँगा आगे भी। एंड बाकी तो अभी मैं नहा धो के गया था बाहर शोरूम, कपड़े वपड़े के शोरूम। कपड़े वपड़े लेके आया, फिर कपड़े धोए। एंड आज छुट्टी है, तो सोच रहा हूँ अभी जाता हूँ कहीं नाइट देखने के लिए घूमने, थोड़ा अच्छा खासा व्यू कहीं मिलता है तो। सो आज का ब्लॉग यहीं तक, बने रहना वीडियो के साथ।